हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाली वीडियो में। जहां पर एक सब्सक्राइबर्स हैं, सब्सक्राइबर ने कहा था कि उनकी मोटर में पीछे से आवाज़ आती है 11 से 13 की स्पीड में। तो अब आज अपन वही चेक करेंगे कि अपनी 11 से 13 की स्पीड में आती है या नहीं आती है। और मैंने उनको बताया था, स्टार्ट करते हैं अभी। और मैंने उनको बताया था कि मेरे तो जब ब्रेकर आता है तब आवाज़ आती है। तो वही चीज़ अपन आज करेंगे। थोड़ा दूर चलते हैं। तो दोस्तों अभी थोड़ा सा नॉइज़ भी है यहाँ पे। 11 से अपन चूज़ करेंगे। तो अपने को एक तो उन्होंने कहा था कि वाइब्रेशन और मोटर से घर घर की आवाज़ उनको सुनाई देती है उनकी 11 से 13 की स्पीड में। तो अभी अपनी 9 की स्पीड है, 10 की स्पीड है और अपन 11 करते हैं और अपन इसी स्पीड में चलाते हैं 12 की स्पीड में। तो आप नीचे मैं करूँगा, थोड़ा सा आप देखना साउंड आ रहा है कि नहीं। 12 की 13 की स्पीड में है अभी। और आई थिंक अभी कोई साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। और अभी आप और मैं बैठा हूँ इस पर और मेरे को कोई भी वाइब्रेशन अभी कुछ भी महसूस नहीं हो रहा है। थोड़ी सी भी फीलिंग नहीं है वाइब्रेशन की। जो रेगुलर मेरे को जो लग रहा है बस वही चल रही है। और आवाज़ आपने सुन ली होगी, आवाज़ भी मेरे को नहीं लग रही कोई आती है। और मेरे 11 से 13 की स्पीड में तो कोई आवाज़ नहीं है। लेकिन हाँ, मेरी जो ब्रेकर आता है फिर उस पर ऐसे शायद 1-2 की स्पीड में उठती होगी गाड़ी, तो मेरे को ज़रूर वाइब्रेशन और घर घर की आवाज़ सुनाई देती है। जैसे कोई मोटर में कोई गिरारी बोल रही हो, मतलब फ्लो में नहीं चल रही हो, थोड़ा सा कट के चल रही हो। तो इस चीज़ को थोड़ा नॉर्मल वे में नहीं लेना चाहिए अपने को। अगर आपके 11 से 13 की स्पीड में प्रॉब्लम है तो एक बार दिखा लें तो ठीक रहेगा। और वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है मेरे को। देखो, मैं 10 से 11-12 की स्पीड में ही चला रहा हूँ और कोई वाइब्रेशन महसूस नहीं हो रहा है। तो हो सकता है कि आपके कुछ प्रॉब्लम हो। शुरुआत में तो मैं मानता हूँ कि थोड़ा सा पावर की वजह से वाइब्रेशन और घर घर की आवाज़ होना लाजमी है। लेकिन आप 11 से 13 की स्पीड में अगर बताते हैं तो प्लीज़ आप सर्विस सेंटर पे जाके दिखाएं, उसको हल्के में ना लें, दिखा लें एक बार। और ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे बने रहिए। धन्यवाद।